फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे सैल्मन माइग्रेशन। ठीक है, दो टाइप की माइग्रेशन पढ़ेंगे। फर्स्ट इज सैल्मन माइग्रेशन एंड दैट इज सी लैम्प्रे माइग्रेशन को डिस्कस करेंगे। तो जो सैल्मन माइग्रेशन होता है वो कौन से टाइप का माइग्रेशन करेगा? दोनों ही कौन से टाइप के करेंगे? एनाड्रोमस माइग्रेशन को करेंगे। ठीक है, एनाड्रोमस माइग्रेशन क्या होता है? जनरली सी वाटर से फ्रेश वाटर में जब ये माइग्रेट करते हैं तो उसको बोलते हैं हम एनाड्रोमस। और कैटाड्रोमस क्या होता है? फ्रेश वाटर टू सी वाटर में माइग्रेट करते हैं। तो ठीक है, तो ये देखिए, माइग्रेट फ्रॉम सी वाटर टू फ्रेश वाटर। इन विंटर्स द पेयर मूव्स टू फ्रेश वाटर फॉर द डेवलपमेंट। जो पेयर है इनका, मेल एंड फीमेल बोथ मूव कहाँ पे करते हैं? ये मूव दैट विल मूव फ्रॉम द फ्रेश वाटर फॉर द डेवलपमेंट। दे चेंज इनटू द बॉडी इनटू ब्राउनिश कलर में अपनी बॉडी को थोड़ा चेंज कर लेते हैं। ठीक है, द मेल फॉलो फीमेल। जो मेल है वो फीमेल को फॉलो करता है। दे स्पॉन एट लीस्ट 2 टाइम्स इन द टाइम। ये कम से कम क्या करते हैं? ये क्या करते हैं? स्पॉन एट लीस्ट 2 टाइम्स। ये क्या करते हैं? अपने लाइफ टाइम में कम से कम 2 बार स्पॉन करते हैं। सेक्सुअली क्या करते हैं? इंटरकोर्स करते हैं कम से कम 2। उसके बाद ये क्या हो जाते हैं? आफ्टर दे डाई। ठीक है, तो हमने क्या क्या पॉइंट्स पढ़े? माइग्रेट करते हैं सी वाटर टू फ्रेश वाटर में। ठीक है, इन विंटर द पेयर मूव फ्रॉम फ्रेश सी वाटर टू फ्रेश वाटर मूव करता है। ठीक है, फॉर द डेवलपमेंट उनकी बॉडी में चेंजेस आते हैं, ब्राउनिश कलर में हो जाता है। मेल फॉलो करता है फीमेल को। और इसमें थोड़ी बहुत चेंजेस जो हमने पहले वाले जो ईल में किए थे वही थोड़े बहुत चेंजेस आएंगे। एलिमेंट्री कैनाल क्या हो जाएगी? इसकी स्वेलअप हो जाएगी, मैच्योर हो जाएगी, अनेबल टू फूड होगा, डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे। ठीक है, और क्या हो जाएगा? स्पॉन करेंगे एटलीस्ट 2 टाइम्स और उसके बाद ये डाई हो जाएंगे। द फीमेल चूज द लूज ग्रेवल फॉर देयर एग। अभी क्या होता है? इसको अपने एग ले करने होते हैं फीमेल को, तो ये क्या चूज करते हैं? लूज ऑफ ग्रेवल। ये जहाँ पे ऐसी जगह वहां पे ये एग ले करती है। आफ्टर देयर एग डेवलप दे बैक टू सी। और जो उनके एग है वो दोबारा से क्या हो जाते हैं? डेवलप हो जाते हैं और फिर दोबारा से वो कहाँ पे? सी में माइग्रेट कर जाते हैं। ठीक है, तो ये हमने पढ़ा सैल्मन माइग्रेशन। उसके बाद आता है हमारे पास सी लैम्प्रे। हमारे पास 3 टाइप के माइग्रेशन है। ईल माइग्रेशन है जो हमने लास्ट क्लास में कवर कर लिया था। उसके बाद हमारे पास था सैल्मन एंड देन इज सी लैम्प्रे। हमारे पास 3 टाइप के माइग्रेशन हमारे पास कवर है। ठीक है, इसके पास क्या होता है? ईल के पास कैटाड्रोमस होती है और इन दोनों के पास कौन सी होती है? एनाड्रोमस टाइप ऑफ माइग्रेशन होती है। कैटाड्रोमस कौन सी होती है? फ्रेश वाटर टू सी में जो माइग्रेट करता है। और सैल्मन और सी लैम्प्रे के पास कौन सी? एनाड्रोमस, मतलब सी वाटर टू फ्रेश वाटर में माइग्रेट करेगा। सी लैम्प्रे माइग्रेशन में क्या होगा? यही सेम एनाड्रोमस माइग्रेशन होगी, सी वाटर टू फ्रेश वाटर मूव करेंगे। अब इसमें एक मेजर चेंज आता है, बाकी तो सब कुछ ऑलमोस्ट सिमिलर है, बट क्या होता है? एक एमोसिटी लार्वा बनता है। क्या बनता है? एमोसिटी लार्वा का फॉर्मेशन होता है। आफ्टर स्पॉनिंग दे विल डाई इन अ फ्यू डेज। और फ्यू डेज में ये क्या हो जाते हैं? डाई अप हो जाते हैं। ठीक है, आई होप आप सबको समझ आया हो सैल्मन माइग्रेशन एंड सी लैम्प्रे माइग्रेशन। ठीक है, अगर आपको नहीं समझ आया तो मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर मैसेज करिए। ठीक है, और नेक्स्ट क्लास में हम बर्ड माइग्रेशन को स्टार्टअप करेंगे। ऑलमोस्ट सिमिलर पॉइंट्स हैं, बस हमने कुछ डिटेल्स में देखना है। ठीक है, आई होप आप सबको समझ आया। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।